अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। यकीनन ठीक होंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ स्पैगेटी बर्गर। ये नाम सुनने में ज़रूर डिफरेंट होगा, तो आज इफ़्तार की ये रेसिपी मैं डिफरेंट बना रही हूँ, स्पेशल इफ़्तार। और इसके लिए मैंने एक फ्राई पैन लिया, इसमें ऑयल डाला है 1 चम्मच। और अब थोड़े से मैंने प्याज बरीक बरीक काट लिए थे, तो वो मैं इसको सौटे करूँगी। बिल्कुल आपने 1-2 मिनट ही इसको सौटे करना है, वरना ज़्यादा ये ब्राउन हो जाएंगे। ये देखें। और ये बिल्कुल मैं थोड़े से बना रही हूँ, इसलिए मैंने थोड़े से प्याज काटे हैं। और अब इसमें जाएगा बरीक कटे हुए टमाटर, बिल्कुल बरीक काटने हैं ताकि ये बाद में गलने में इनको आसानी हो जाए। और अब इसमें ये भी डाल दिए मैंने, इसको भी अब अच्छे से सौटे करूँगी और इसको थोड़ा सा दबाऊँगी ताकि ये थोड़ा सा इसका पेस्ट टाइप बन जाए। और ये देखें, इसको भी मैं 1-2 मिनट सौटे करूँगी प्याज के साथ। ये बहुत ही डिफरेंट बर्गर है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाला था ताकि ये अच्छी तरह से गल जाए। और ये देखिए, इसको मैं थोड़ा दबा रही हूँ ताकि ये बिल्कुल सा एक पेस्ट सा बन जाए इनका, क्योंकि ये मुंह में ना आए खाने में। और आपने इसको अच्छी तरह से कर लेना है सौटे। और इसके बाद मैं इसमें डालूँगी बंद गोभी। आप चाहें तो इसमें कोई और भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं, लेकिन आपको पता है कि मैं बहुत ही आसान रेसिपीज़ बनाती हूँ, तो इसलिए मैं सिर्फ बंद गोभी डाली है इसमें। इसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसको भी मैं अच्छा सौटे करूँगी, इसको ज़्यादा नहीं गलाना, क्योंकि जब हम इसका बर्गर बनाएंगे तो क्रंची क्रंची से एक टेस्ट आएगा। और ये देखें, ये भी। और अब इसमें मैंने बॉयल स्पैगेटी डाल दी है, जितनी मुझे चाहिए मैंने उतनी डाली, इसलिए मैं हाथ से डाल रही हूँ ताकि ज़्यादा ना हो जाए इसमें। और अब इसमें डाल दिया। अब इसको भी मैं हिलाऊंगी थोड़ा सा ताकि अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और ये देखिए, अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। और ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। और अब इसमें मैं डालूँगी सिरका 1 टेबलस्पून आप डाल दें इसमें, मैंने अंदाजे से ही डाला है। और उसके बाद जाएगा इसमें सोया सॉस, वो भी 1 टेबलस्पून ही आप इसमें डालें। और अब इसमें मैं डालूँगी हॉट सॉस, वो भी आपने जितनी 1 टेबलस्पून आप डाल सकते हैं। और ये मैंने सारी सॉस इसमें डाल दी हैं। और अब इसमें मैं नमक डालूँगी हस्बे ज़ायका। और उसके बाद जाएगी इसमें ब्लैक पेपर, वो भी आप 1 टीस्पून डाल सकते हैं, लेकिन मैं हाथ से अंदाज़े से डाल देती हूँ ताकि मुझे पता होता है कि कितना मकदार में है, तो इसलिए मुझे हाथ से इजी रहता है। मैं इसको अच्छी तरह मिक्स करूँगी ताकि जो हमने सब सॉस और जो मसाले डाले हैं वो अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाए। ये देखिए। और स्पैगेटी बर्गर हमने ज़रूर ट्राई करके मुझे बताना है कि ऐसा बना। थोड़ी सी इसमें मैं केचप डालूँगी, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी बस। और अब इसको मैं थोड़ा सा हरा धनिया डाल दूँगी, ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं। और अब इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरह से ताकि ये सब चीज़ें आपस में मिक्स हो जाए। और अब इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा चिकन क्यूब ताकि इसमें थोड़ा सा चिकन का फ्लेवर आ जाए। पानी में मैंने इसको मिक्स किया है। और अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि जो सारे मसाले हैं वो एकदम से अच्छी तरह इसमें मिक्स हो जाए और टेस्ट अच्छा आ जाए। और ये देखें, अब ये हमारी स्पैगेटी हो गई है रेडी। अब इसमें आपने इसका पानी अच्छी तरह सुखा देना है। और अब ये मैंने रखे हैं तवे पर बर्गर बन रखे हैं अपने, और इसको मैं अच्छे से गर्म कर रही हूँ ताकि थोड़े से नरम हो जाए। और अब इसमें मैं लगाऊंगी मायोनीज़। ये मैंने गार्लिक मायो लगाई है, आप चाहें तो आप सिंपल मायो भी लगा सकते हैं। इसमें हम केचप नहीं लगाएंगे क्योंकि स्पैगेटी में ऑलरेडी केचप है। आपने ज़रूरी तारीख में बना के मुझे बताना है कि कैसे बना। ये थोड़ा डिफरेंट भी है, बच्चों को भी बहुत अच्छा लगेगा और बड़ों को भी ज़रूर पसंद आएगा। और अब ये स्पैगेटी मैंने एक साइड पर रख दी थी, और अब मैं इसमें थोड़ी सी स्पैगेटी डालूँगी। आप चाहें तो 4 से 5 बर्गर आपके बन जाएंगे आसानी से। अभी मैं आपको एक बना के दिखा रही हूँ, ये देखें। आप इसमें डाल देनी है, ज़्यादा भर के नहीं डालना क्योंकि वो बाहर भी गिर जाएगा। तो ये आपने डाल देना और इसके ऊपर रख देना है बंद। और ये अब
हो गया है रेडी। और अब अच्छे तरह से आपने इसको गर्म करना है, प्रेस करना है ताकि थोड़ा सा ये अच्छी तरह से जुड़ जाए। और ये देखें, और अब मैंने इसको दोनों तरफ से ही टप कर लिया है। और अब मैं इसको करूँगी बीच में से कट ताकि खाने में आसानी हो। तो ये देखिए हमारा बर्गर रेडी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।